library classification theory, modes of formation of subjects. Modes of formation of subjects. So what is the meaning of modes and then formation? Modes means tarika, formation means banana, and subject means vishay. So vishay ko as a librarian, as a classificationist, kaise banaye? Because it's a universe of knowledge. Lots of subjects are there in the universe of knowledge. And how we can form through the modes, different modes that are available to give a subject classification number. So how to form the subject through the classification. So this mode of formation of subject was given by Dr. S.R. Ranganathan, and he divided the foreword in four types of modes of formation. Okay. So mode of formation of subjects studied the new subjects are formed in the universe of knowledge. The idea of mode of formation has the classificationist. So who are the classificationists? We are the classificationists. Librarians are the classificationists. Or in some libraries, the professional assistant is the classification. So whoever does the classification is the classificationist. All right. So he knows how new subjects are formed from the existing one, and interrelationships between subjects, and helps to devise library classification schemes. The study this is serve as a preliminary to the theory of freely faceted classification. Here today we learn about the facets, the fusion, the lamination, the dissection, different areas we have already discussed in last class. So how we can form the subject that is available in the universe of knowledge, say about its biochemistry. So it's related to biology and chemistry. So it's a fusion biochemistry. Or we can say about as the Buddhism study in the field of chemistry. So Buddhism is also there and the chemistry is also there. So it becomes very difficult that how you can, to find out a particular number for that particular subject. So unless you have the book in your hand, jab tak aapke us pustak paas mein nahi hogi, aap nahi dekh payenge, samajh nahi payenge. Kyunki isme Buddhism bhi hai, chemistry bhi hai. So kaise aapko subject ko form karna hai, this is what we are going to talk about today. All right. So here, the classification system in libraries generally play two roles. Firstly, they facilitate to make the subject, whichever is available in the library, to facilitate the access of the subjects that are in the library by allowing the users to find out what works or documents the library has on a certain subject. So, pehla to ye ki jo user aapke paas aa raha hai, usko pustak tak pahunchana aur pustakon ko user tak pahunchana. Jo aapke paas existing users hain aur jo subjects hain, because you have done the classification, so to work to provide that document to the user and to keep the document on a particular location. हर एक पुस्तक का अपना एक स्थान होगा लाइब्रेरी में, जिसकी वजह से पुस्तक और पाठक के बीच की दूरी को दूर किया जा सके. सो व्हेन वी मेड द फॉर्मेशन ऑफ द सब्जेक्ट्स ऑफ डिफरेंट सब्जेक्ट्स दैट आर अवेलेबल थ्रू डिफरेंट मोड्स इट इज इजी टू गेट एक्सेस ऑफ द डॉक्यूमेंट दैट वी हैव. क्लियर? ऑलराइट. नाउ लाइब्रेरीज यूज क्लासिफिकेशन स्कीम्स to organize the books on the shelves. A classification system uses letters or numbers, that is call number, to arrange the books so that books on the same topic are grouped together and kept. So we have talked about the UDC, DDC and CC, right? So they have the numbers as well as the letters. Like we give for history, O we give for literature in CC. तो O के साथ भी आप O 111 लगाएंगे. You'll come to know about this. क्योंकि 111 किसका नंबर है? तो हमने नंबर भी लिया और लेटर्स भी लिया. To classify the subject. Now what are the different steps in designing? What are the different steps in designing? So when we study the mode of the formation of subjects,
This serve as preliminary to the theory of freely faceted classification. The study helps to map subjects in the universe of knowledge. So what do you mean by mapping the subject? Can anybody tell me what is the mapping of the subject? मैपिंग मतलब क्या हुआ कि नापना, मैप बनाते ना डायरेक्शन से कि कहां से क्या क्या डायरेक्शन जाएगी. सो मैपिंग ऑफ द सब्जेक्ट कि उस पर्टिकुलर टाइटल जो हमारे पास है उसको हमें कहां डालना है, मतलब उसकी हमें क्लासिफिकेशन कैसे करनी है थ्रू द नंबर, सो दैट वी कैन अरेंज दैट पर्टिकुलर टाइटल ऑन द शेल्फ. So that the five laws of library science, ki books are for use, every book is your reader, hai na, save the time of the user, ye sab paancho law kaise sambhav ho paaye jab hum scheme of library classification use kar rahe hain with the mode of formation of the subjects. Okay, because this universe of knowledge, universe of subjects are there. So Dr. Ranganathan put forward four types of mode of formation of subjects, that is the dissection. Char modes hain: dissection, denudation, lamination, loose assemblage. Pehle ye char hain, uske baad fir inka further division hua. To char jo hain usme dissection ka matlab kya hai, you know what is the dissection, the meaning of dissection? When we cut, in sciences we know, anyone from the science background. So dissect means to cut into parts. So dissection mein subjects ko bhi yahan par hum parts mein divide karenge. Means cutting a universe of entities into parts of coordinate status. For example, universe of life sciences will be divided into botany and zoology. The entirety of India is divided into Maharashtra, Assam, Meghalaya. So main is the India, but we have divided further. Suppose the title is the area of Meghalaya in India or something karke koi title hai. So here we have divided further India into different parts, right? So that is the dissection. Clear? Now what is denudation means? It is a progressive decrease of extension, progressive decrease of extension and increase of intention, or with the basic subject of isolate. For example, Asia, then India, then Tamil Nadu, then Madurai. Asia, then India. So further increase se decrease ho gaya. India, Asia, then India, then Tamil Nadu, Madurai. Okay, so further in yes. Then third is the lamination. Lamination means to laminate, parat jise bolte hain. So in this mode of subject is formed overlaying facet on facet. For example, agriculture in India. Facet ke upar facet. When we talked about in the last class about the facets and arrays, you must have gone through, haven't you? Thoda thoda sa, okay. So that is the lamination, like we get mobile laminated. So mobile is this, the basic mobile is basic, and then laminated through the lamination. So agriculture in India comes under the category of lamination. Theek hai, kuch examples ke through hum samajhte hain. Now coming the loose assemblage. So four jo Dr. Ranganathan ne diye modes, wo kya rahe? Dissection, denudation, lamination and loose assemblage. Loose assemblage means a complex subject is formed by the combination of two or more subjects. Uske baad mein MP Gopinathan ne inko further S. Seetharaman ne further they broadened the four modes of formation of subject which are given by Ranganathan, and unhone kya kiya, unhone usko kiya fission, fusion, distillation, lamination, agglomeration, loose assemblage and clustering. अब यहां आप समझने की बात है कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने फोर मोड्स ऑफ फॉर्मेशन दिए जो अभी बताए, उसके बाद उसी को ब्रॉडन किया और उसके अंदर उन्होंने ये वाले मोड्स दिए. कौन कौन से? फिजन, फ्यूजन,
डिस्टिलेशन, लैमिनेशन, एग्लोमेरेशन, लूज असेंबलेज एंड क्लस्टर. और ये किन्होंने दिया? एमपी गोपीनाथ एंड एस सीतारमन ने. ओके, सो व्हेन वी टॉक अबाउट द मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स दैट हैव बीन रिकॉग्नाइज्ड आर दीज आर. ओके, पहले किसने दिया था? फर्स्ट डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने, 4. उसके बाद में ये वाले मोड्स ऑफ सब्जेक्ट्स है. ये चीजें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, बिकॉज देन ओनली यू विल बी एबल टू डू द क्लासिफिकेशन. सो दीज आर द डिफरेंट मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ वॉट सब्जेक्ट्स. ओके, सो रंगनाथन एनिशिएटेड द वेरियस मोड्स ऑफ ग्रोथ ऑफ सब्जेक्ट. ये सब, ये सारे सब्जेक्ट्स के बारे में अभी हम और आगे पढ़ते हैं. सो मोड्स ऑफ क्यों जरूरत हुआ? क्योंकि इन ऑर्डर टू गिव यूनिक को एक्सटेंसिव रिप्रेजेंटेशन टू ईच सब्जेक्ट इन द यूओएस. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यूओएस? एनीवन बताओ, सोचो, थोड़ा सा सोचो. व्हाट इज यूओएस? यूनिवर्स ऑफ सब्जेक्ट्स. Okay, because when we have the universe of knowledge, universe of subjects, it is difficult for us to classify until we use the, we know the, what are the different modes of formation of subjects. So, the classification has to ascertain the various attributes, infinite, turbulently dynamic, continuum, manifold, multidimensional quality, different modes of formation of subjects, and in the universe of subjects, that affect library classification. So whatever scheme we are using, चाहे हम DDC use कर रहे हैं, CC कर रहे हैं, UDC कर रहे हैं, Library of Congress classification है, कोई भी scheme है, modes of formation of subjects is important. Then only we can classify. ये तो आपको ध्यान रखना है, है ना? आप schemes में confuse मत हो जाना. Schemes अलग-अलग हैं, formation basics वो सब कुछ same रहेगा. हमें क्लब करना है, क्लबिंग टुगेदर. जैसे बायोकेमिस्ट्री है, बायोफिजिक्स है, तो फिजिक्स अलग है, बायो अलग है. लेकिन जैसे इकोनॉमिक्स ऑफ एग्रीकल्चर इन इंडिया, कुछ भी सब्जेक्ट है, सो वी हैव टू फॉर्मेट इन अ वे दैट इट शुड बी एक्सेसिबल टू द यूजर. गोल क्या है लाइब्रेरी का? कि सही पुस्तक को सही पाठक तक पहुंचाना, है ना? पाठक को उसकी पुस्तक मिले और पुस्तक को अपना पाठक मिले. ये पॉसिबल है जब हम ठीक से पुस्तक का क्लासिफिकेशन करते हैं, उसको सही जगह पर पहुंचाते हैं. सही जगह पर मिलने से हमें पता चलेगा कि कितने हमारे पास सब्जेक्ट्स हैं. लाइक वी हैव 100 बुक्स ऑफ फिजिक्स, वी हैव 50 बुक्स ऑफ बायोफिजिक्स, वी हैव 25 बुक्स ऑफ मे बी माइन्यूट. गॉट इट? तो उसमें हम आगे पढ़ेंगे कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट्स क्या हैं, कैसे हमें फॉर्मेशन करना है डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स का. नाउ लैमिनेशन क्या है, फिर से बताते हैं. इट्स अ कंस्ट्रक्शन बाय वन ओवर अदर लेयरिंग फेसेट्स, जस्ट एज वन मेक्स अ सैंडविच बाय लेयरिंग अ वेजिटेबल. लेयर्स लगाते हैं ना, सैंडविचेस खाते हैं ना, तो उसके ऊपर लेयर्स लेयर्स रहती हैं. सेम वे मीन, सो द बेसिक लेयर इज अ बेसिक सब्जेक्ट. व्हेन द बेसिक लेयर इज अ बेसिक सब्जेक्ट, बेसिक सब्जेक्ट तो सबका ही रहेगा, चाहे वो कोई भी किसी भी चीज का हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं. एंड देन अदर लेयर्स आर आइसोलेट आइडियाज एज अ कंपाउंड सब्जेक्ट इज फॉर्म. एग्जाम्पल के लिए है एनाटॉमी ऑफ द ह्यूमन बॉडी. सो हियर बेसिक फेसेट क्या है? मेडिसिन है. इट इज रिलेटेड टू मेडिसिन. आइसोलेट फेसेट क्या है? ह्यूमन बॉडी एंड एनाटॉमी. ये आ गया आपकी पर्सनैलिटी एंड मैटर, पर्सनैलिटी मैटर में. अब आता है लूज असेंबलेज. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लूज असेंबलेज? इज असेंबलिंग टुगेदर. कुछ कुछ चीजें अलग अलग पड़ी हैं, ये पेपर अलग है, ये अलग है, ये अलग है. सो असेंबलिंग टुगेदर, लूज असेंबलेज, डिफरेंट डिफरेंट चीजें पड़ी हैं एंड देन वी हैव टू असेंबल. जब आप थोड़ा सा इसके अंदर समझने की कोशिश करेंगे ना, तो बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा. एंड दैट वुड बी अ चैलेंजिंग थिंग आल्सो फॉर यू, हाउ यू मेक अ यू नो क्लासिफिकेशन थ्रू अ डिफिकल्ट टाइटल. बिकॉज टाइटल से तो आप जज नहीं करेंगे, यू नीड टू हैव अ पुस्तक इन योर हैंड
to go through it, to find out what the book is all about through the content that is available, right? उसके बाद में जब आप एज अ चैलेंज लेंगे, क्योंकि कुछ कुछ सब्जेक्ट्स को बनाने में 2-3-4 घंटे भी लग जाते हैं इफ इट इज अ कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट. और अगर आप न्यू हैं इस फील्ड में, जिनको एक्सपीरियंस है दे मेक इट फास्टर, बट अदर्स इट टेक्स टाइम, क्योंकि हमें सही क्लासिफिकेशन करना है ताकि पुस्तक सही जगह पर हो. अब जैसे इसमें है लूस असेंबलेज में, फॉर एग्जाम्पल इट्स इन्फ्लुएंस ऑफ बुद्धिज्म ऑन केमिस्ट्री. So here the title is Buddhism and the chemistry also. So how would you do it? Because dono cheeze aa gayi hain. Ek to aapko uska content kitab ka dekhna hai, plus aapko ye dekhna hai ki title hamare paas ye hai. So we can either keep the book here on Buddhism or on chemistry. It's very tricky, isn't it? Ki aap kahan rakhenge isko, aur galat aap rakh nahi sakte. अब जैसे ये है एग्जाम्पल है डेजर्ट इंजीनियरिंग, माउंटेन इंजीनियरिंग, वॉर इंजीनियरिंग. हियर इंजीनियरिंग वर्ड इज कॉमन, इंजीनियरिंग वर्ड इज कॉमन, सो दिस इज द बेसिक, इट्स रिलेटेड टू इंजीनियरिंग, करेक्ट. नाउ हियर यू कैन सी डी सेम, डी सेम. सो न्यूमेरिकल या फिर अल्फाबेटिकली क्लासिफिकेशन जो हमने स्कीम्स अभी तक पढ़ी हैं, यहां पर D इज गिवन, इट इज फॉर इंजीनियरिंग. यहां नंबर्स चेंज हो गए हैं, राइट? सो इट्स 9U, वट एवर द स्कीम वी आर यूजिंग उसके अकॉर्डिंगली हमें क्लासिफाई करना है. ये सीसी में, डीडीसी में, यूडीसी में, जो भी जिस भी लाइब्रेरी में आपको काम करने का मौका मिलेगा, जो भी वहां स्कीम है उसके हिसाब से आपको क्लासिफाई करना है. वो जो भी आप स्कीम यूज कर रहे हैं. और एक और चीज बताऊं, बेसिक्स तो आपको पता होगा, लेकिन जो आगे आपको फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स है, आप उसको जो स्कीम मिलेगी, चाहे वो डीडीसी है या सीसी है, उसको आप देखकर नंबर बनाएंगे. आप हर एक नंबर को याद नहीं कर सकते, इट्स नॉट पॉसिबल, है ना? तो आपके पास जो भी स्कीम होगी, आप उसको स्कीम को सामने रखेंगे, चाहे सीसी है या डीडीसी है, उसके अकॉर्डिंगली आपको क्लासिफाई करना होगा, ठीक है? बेसिक सब्जेक्ट के हिसाब से. सभी लाइब्रेरी में हाँ, मैक्सिमम डीडीसी यूज होता है, फिर सीसी भी यूज होता है इंडिया में. तो जो भी स्कीम है, कहीं कहीं स्कूल्स कॉलेजेस में सीसी हो रहा है, कहीं डीडीसी है, जो भी स्कीम है, आपको उस स्कीम के हिसाब से करना है, ठीक है? Now fission. What is the meaning of fission? Fission in this mode, formation of a basic subject or an isolated split into subdivisions, which is commonly known as fragmentation. Fission can be divided into two. Fission के फिर से दो part होते हैं. Fission के कितने parts होते हैं? दो फिर से होते हैं. Fission of the basic subject, and इसमें क्या होगा? जैसे कि बायोलॉजी, बायोलॉजी को बॉटनी और जूलॉजी में डिवाइड कर दिया, तो दो सब्जेक्ट्स हो गए बेसिक के, ठीक है? और सेकंड होता है फ्यूजन ऑफ आइसोलेट आइडियाज. ये दो तरीके के हैं. इसके अंदर क्या होगा कि जैसे फॉर एग्जांपल एशिया इज डिवाइडेड इनटू चाइना, इंडिया, ईरान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान. तो जब भी आपके पास जो टाइटल आ रहा है, आपको उसका कंटेंट देख के आप फर्दर सब डिवाइड करेंगे फ्यूजन के अकॉर्डिंगली. जैसे यहां पे लिखा है कि डाइसेक्शन, पहले क्या था इसको? डाइसेक्शन था मेन, जैसे बायोकेमिस्ट्री, तो बायोलॉजी और केमिस्ट्री हो गया. अभी क्या है, इसको डाइसेक्शन को और ज्यादा स्प्लिट कर दिया गया और पार्ट्स में. तो फ्यूजन इज उसमें क्या हुआ, इंटरनल प्रोसेस ऑफ डिवीजन विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ एन आउटसाइड एजेंसी. एग्जांपल क्या है, फ्यूजन ऑफ बेसिक सब्जेक्ट. इन दिस प्राइमरी बेसिक सब्जेक्ट इज डिवाइडेड इनटू सेकेंडरी बेसिक सब्जेक्ट हैविंग कोऑर्डिनेट स्टेटस. एग्जांपल के तौर पे बायोलॉजी इज डिवाइडेड इनटू बॉटनी एंड जूलॉजी. नेचुरल साइंसेज इज अनदर एग्जांपल, और सोशल साइंसेज इज अनदर एग्जाम्पल. तो जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे
उतने ज्यादा आप परफेक्ट होते जाएंगे। एक दिन में तो किसी को भी नहीं आएगा समझ में, पर जितना प्रैक्टिस करेंगे उतने ज्यादा परफेक्शन आएगी। नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फ्यूजन? फ्यूजन, फ्यूजन मींस टू और मोर प्राइमरी बेसिक सब्जेक्ट्स आर फ्यूज टुगेदर इन सच अ वे दैट ईच ऑफ देम लूज देयर इंडिविजुअलिटी। अपना अस्तित्व खोकर दो सब्जों को मिलाने के बाद एक सब्जेक्ट बन जाएगा, दैट इज फ्यूजन, फ्यूज कर देना है, राइट? सो ऑफन एन इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट मे बी डीम्ड टू गो विद अदर मोर देन वन एग्जिस्टिंग प्राइमरी बेसिक सब्जेक्ट्स। इंटरडिसिप्लिनरी मतलब डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिन से, डिफरेंट डिफरेंट एरिया से, ओके? व्हेन वी राइट अ रिसर्च पेपर, यू नो, few they demand just only humanities, it's only for humanities or it's only for the sciences, but interdisciplinary mein kya hai, maths wale bhi research paper likh sakte hain, library science wale bhi research paper likh sakte hain, so that is the interdisciplinary, got it? different disciplines mixed together, fused together. This mode of formation is called fusion. Example of fused primary basic subject included in CC edition 7. इसका एग्जाम्पल उदाहरण ये है, जैसे एस्ट्रोफिजिक्स बायोलिंग्विस्ट, या फिर बायोकेमिस्ट्री इज अ प्राइमरी सब्जेक्ट अचीव्ड बाय द फ्यूजन ऑफ बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री। सो बायोफिजिक्स एलिमेंट्री, और या फिर मेडिकल ज्यूरिसप्रूडेंस, सोशल साइबरनेटिक्स। अब सोशल, सोशियो एक अलग हो गया, और साइबरनेटिक्स किससे रिलेटेड हुआ? हाँ, साइबर सिक्योरिटी, इट मीन्स समथिंग रिलेटेड टू इंटरनेट, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, IT, सो दैट इज द साइबर रिलेटेड, हाँ, साइबर टेक्नोलॉजी। तो हमारे पास लाइब्रेरी साइंस में इतने सब्जेक्ट्स आते हैं, कई बार कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि इसको किस में डाला जाए, कहाँ पर इसका सही लोकेशन रहेगी। सो थ्रू दीज मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट, एनी नंबर और एनी सब्जेक्ट कैन बी क्लासिफाइड, कीपिंग इन माइंड दीज मोड्स। कोई भी डिफिकल्ट से डिफिकल्ट आपको अभी लगेगा, लेकिन वो बहुत इजी हो जाएगा, एंड दैट वुड बी वेरी इंटरेस्टिंग आल्सो व्हेन यू स्टार्ट डूइंग नो नंबरिंग ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ द सब्जेक्ट्स। यू विल एंजॉय डूइंग इट, यू लव डूइंग इट दैट आई हैव मेड दिस नंबर, देन यू कैन चेक टुगेदर विद योर फ्रेंड्स कि आपने कौन सा नंबर दिया, मैंने कौन सा नंबर दिया, राइट? नाउ हियर, व्हाट इज डिस्टिलेशन? What is the meaning of distillation? Distillation का मतलब क्या बोलेंगे उसको, कि जैसे distilled water होता है ना, साफ छन्नी करा हुआ, छाना हुआ, जैसे distilled rose water आता है ना, उसको बोलेंगे purify, kind of pure, और हम detail में चले गए pure। अब ये एक तरीके से आप देखो, हम क्लासिफाई कर रहे हैं, है ना, इस चीज को भी हम लोग क्या कर रहे हैं, क्लासिफाई कर रहे हैं प्योरिटी के अंदर। सेम वे में इन दिस मोड प्योर डिसिप्लिन इज इवॉल्व एज अ प्राइमरी बेसिक सब्जेक्ट फ्रॉम इट्स अपीयरेंस। डाइवर्स कंपाउंड सब्जेक्ट्स गोइंग विद ईदर डिफरेंट बेसिक सब्जेक्ट और वन एंड द सेम, इट गिव्स राइज टू primary basic subject by distillation। example के तौर पे है research methodology management science। अब अगर CC में देखें तो management का number होता है 8। इसके अंदर primary basic subject sorry 8 है। so management of university library, CC में library का number हमने बताया था 2। हाँ, आपने बोला नहीं बीच में last number क्या था, तो 2 और J 0.8, ठीक है? तो दिस इज द वे ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स। अगर जहां पर हम बोलते हैं ना कुछ, और अगर को लगता है कि नहीं ये चीज ये होनी चाहिए, एक लास्ट क्लास में किसी ने बोला था, आई डोंट रिमेम्बर, एक चीज बोली थी कि ये वाला एडिशन या कुछ मैंने वहां लिखा था, और देन यू पॉइंटेड आउट ये होना चाहिए, सो आई लाइक दैट। सो यू मस्ट पॉइंट आउट कि जो अपने लाइब्रेरी साइंस का हम बात कर रहे हैं, सो इट्स 2, तो मैनेजमेंट ऑफ, चाहे वो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी है, कॉलेज लाइब्रेरी है, व्हाटएवर, तो लाइब्रेरी बेसिक हो गया, तो लाइब्रेरी का 2 नंबर है। इसी तरीके से आप जो भी स्कीम ले रहे हैं
उसमें आपको बेसिक के अकॉर्डिंगली फर्दर मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स को करना है. नाउ दिस इज कमिंग टू द क्लस्टरिंग. सो क्लस्टरिंग इन द पास्ट इन द यूनिवर्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स द जनरल ट्रेंड हैज बीन टू नैरो द एक्सटेंशन ऑफ सब्जेक्ट एम्बॉडीड. तो नैरो कैसे करेंगे और माइन्यूट क्लासिफिकेशन. ठीक है, जैसे एग्जांपल है एरिया स्टडी इन विच ज्योग्राफिकल एरिया फॉर्म्स द फॉर्मेशन ऑफ क्लस्टर लाइक साइनोलॉजी. सो इट इज रिलेटेड टू चाइनीज स्टडीज. तो अगर सपोज सिर्फ इतना ही लिखा हुआ आता है एंड यू आर नॉट अवेयर कि इसको कहाँ पे हम सब्जेक्ट को लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंगली लाइब्रेरी में रखें, तो पहले तो आपको बेसिक नॉलेज होना बहुत जरूरी है. यू नो दैट इफ यू हैव मेडिकल बैकग्राउंड साइंस बैकग्राउंड सो देर आर मोर चांसेस दैट यू गॉट जॉब इन अ मेडिकल लाइब्रेरी. दे गिव प्रेफरेंस टू द मेडिकल स्टूडेंट्स. इट डजंट मीन कि वो आपको प्रेफरेंस आपको नहीं लेंगे. आप जब टेस्ट वगैरह होगा तो पता चल ही जाएगा, बट दे गिव प्रेफरेंस बिकॉज दे हैव द बेसिक नॉलेज ऑफ साइंस एंड इन साइंस लाइब्रेरी ऑल द बुक्स वुड बी रिलेटेड टू साइंसेज. बट हाँ, जैसे आप एकेडमिक लाइब्रेरीज में जा रहे हैं, कॉलेज में, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, सो एनीबडी कैन अप्लाई. सो बेसिक नॉलेज इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो ईदर यू हैव द ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड, कॉमर्स और साइंस, लेकिन उसके अंदर भी जहाँ आपका सिलेक्शन होता है उसमें भी वो देखते हैं कितनी नॉलेज है आपको, कितनी बेसिक नॉलेज है. सेम वे में जब आपके पास इस तरह की किताबें आती हैं, इस तरह के टाइटल की, तो आपको थोड़ा सा नॉलेज हो एंड देन इट इज रिलेटेड टू चाइनीज स्टडीज, तो आप उसको उस हिसाब से क्लासिफाई कर सकते हैं, क्योंकि बड़े सारे सब्जेक्ट्स हमारे पास आएंगे जब हम क्लासिफिकेशन स्टार्ट करेंगे. तो नाउ व्हाट इज एग्लोमरेशन. एग्लोमरेशन मींस, पहले इसको पार्शियल कॉम्प्रिहेंशन बोला जाता था. इट इज द प्रोसेस ऑफ कलेक्टिंग टुगेदर ऑफ एंटिटीज इनटू लार्जर मासेस विदाउट कोहेशन अमंग द कंपोनेंट्स. एंड एग्लोमरेशन कैन बी अ बेसिक सब्जेक्ट और इट कैन ऑल्सो बी एन आइसोलेट आइडिया. सो कलेक्टिंग टुगेदर डिफरेंट एंटिटीज इनटू लार्ज मासेस विदाउट कोहेशन अमंग कंपोनेंट्स. इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि ये देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है, इसके नेक्स्ट होगा आई थिंक. अच्छा, इसमें मैं आपको ये दिखाती हूँ, एक मिनट. इसके अंदर एग्लोमरेशन दो तरह की होती हैं. एक में तो है नेचुरल साइंसेज एंड द सेकेंड इज हिस्ट्री एंड इकोनॉमिक्स. सो देर आर टू कैटेगरीज ऑफ एग्लोमरेशन. ये जितनी भी डिटेल्स है अबाउट द फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स यू विल कम टू नो व्हेन वन बाय वन यू हैव द प्रैक्टिकल एस्पेक्ट ऑफ द क्लासिफिकेशन स्कीम्स इन योर हैंड एंड यू हैव द बेसिक नॉलेज ऑफ द सब्जेक्ट्स. Then you can club together according to the different modes of formation of subject and can form the classification, can make the classification of that particular subject area. आपके पास मान लीजिए 2000 किताबें हैं और 2000 किताबें ही साइंस की हैं और 2000 किताबें ही मान लीजिए बायोलॉजी से रिलेटेड हैं. Even then you need to classify each and every book क्योंकि सबके टाइटल अलग अलग हैं. तो आप खाली बायोलॉजी समझ के उसको सिर्फ बायोलॉजी में रखेंगे तो ऑफकोर्स एक जगह पर, बट फिर भी उनकी कैटेगराइजेशन अलग अलग होगी. इफ यू आर वर्किंग इन अ साइंस लाइब्रेरी एंड यू हैव बुक्स रिलेटेड टू मेडिकल साइंस मेडिकल एंड देन इन बायोलॉजी, सो दोस 200 और 300 टाइटल्स यू हैव स्टिल हैव टू क्लासिफाई. आप ऐसे ही इकट्ठा नहीं बिना उसके रख सकते कि आपने मेन क्लास दे दी. स्टिल यू हैव टू Do it according to the modes of formation of subjects. Now, methodology for the study of subjects. So, until recently, information products
ICP were prepared by subject specialists themselves on the basis of document furnished by librarians. अब एक चीज कर सक ये होता है कि मान लीजिए कोई साइंटिस्ट है और उनके पास किताबें आ गई, तो फिर लाइब्रेरियंस की क्या जरूरत है? What is the use of librarian to classify? It's because पहले तो क्या था कि सब सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उनको रख देते थे अलग अलग, लेकिन जब नंबर्स इंक्रीज हुए, डिफरेंट सब्जेक्ट्स की फॉर्मेशन हुई, डिफरेंट सब्जेक्ट्स को बनाने की जरूरत पड़ी. हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था ना कि क्यों जरूरत पड़ी क्लासिफिकेशन की, क्यों जरूरत पड़ी बताइए. हाँ यस, और यस गुड. तो इस वजह से हमें क्लासिफिकेशन की जरूरत पड़ी. सो हमने डिफरेंट टेक्निक्स यूज की, डिफरेंट क्लासिफिकेशन स्कीम्स यूज की अकॉर्डिंग टू अवर need and requirement, and we classified. So especially in library information science personnel, they have started playing a dominant role in the preparation of information consolidation products. But for them to play a useful role, the following prerequisite becomes necessary. Usme kya aaya? Formality, familiarity with different aspects of the subject and familiarity with readers' requirement. क्योंकि लाइब्रेरी साइंस के लॉज क्या हैं? हाँ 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 स्पीक आउट. हाँ हाँ और यस यस वेरी गुड यस गुड. सो टू अब सारे लॉज आज तक उनकी जरूरत है, और मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स का भी क्या मोटिव है? यही मोटिव है कि सभी पुस्तकों को उनके पाठक मिले और सभी पाठकों को उनकी पुस्तकें मिले, और समय जो है वो कम समय में उनका समय सेव हो जाए. ठीक है, तो इसके लिए हमें जरूरत पड़ी है फॉर्मेशन ऑफ द सब्जेक्ट्स. Now understanding the highways and byways of subjects, library science professionals should become familiar with the subject they have to deal with predominantly. मतलब उनको साइंस के सब्जेक्ट्स को डील करना है, कॉमर्स के रिलेटेड करना है, ह्यूमैनिटीज से रिलेटेड करना है, एंड देन स्पेसिफिक इम्प्लीकेशन इन जनरल द काइंड ऑफ नॉलेज दैट द लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस पर्सनल should gain about the subject may be specified as follow: scope of the subject as a whole, its main branches and subdivisions. Subject kya hai? Science. Then sab uske andar hamare paas chemistry, biology, physics aa gaya, and then further divide it, and then systematic study of subject through document reading about major subject fields, that is also very necessary. In conclusion, may focus attention on any one of the following aspects, that is the impact of research on the growth of the primary documents, adequacy or otherwise of the secondary documentary sources of information. You must have learned about the primary, secondary and tertiary sources of information, pata hai? Very good. So primary, secondary, tertiary sources of information hai, we can provide through when we have the knowledge of the modes of formation of subjects, so that the users can get satisfactory after using the documents that are available. Iske andar bhi aapko jo humne loose assemblage bataya hai usme bhi general relations, bias and comparison relations hote hain. Dekhiye har ek jitne bhi modes of formation hai na, jo Ranganathan ji ne diya, and then Seetharaman jo humne abhi discuss kiya, उसमें भी डिफरेंट और फर्दर फर डिवाइडेड हुए. क्यों हुए? जस्ट टू ईज द प्रोसेस, क्योंकि सब्जेक्ट्स बहुत बढ़ गए हैं, इसीलिए चेंजेस हुए, राइट? और इसीलिए और क्रिएटिविटी इसमें शामिल हुई. तो व्हाट वर द फोर वंस व्हिच वर गिवन बाय डॉक्टर रसा रंगनाथन, फोर मोड्स, किसी ने नोट किया?
लूज असेंबलेज. गुड गुड, आई एम क्लैपिंग फॉर यू. ये आपको करना होगा, अटेंटिव रहेंगे तो बहुत जल्दी सीख जाएंगे. सो जो डायनेमिक हम बात कर रहे हैं, द रीसेंट टाइम डायनेमिक डेवलपमेंट एंड रैपिड पेस ऑफ ग्रोथ इन द यूनिवर्स ऑफ सब्जेक्ट्स हैव मेड इट नेसेसरी फॉर द क्लासिफायर टू प्ले द रोल ऑफ क्लासिफिकेशन इज टाइटल फ्रॉम टाइम टू टाइम फॉर नो स्कीम कैन एंटिसिपेट एंड मेक प्रोविजन ऑफ एकोमोडेशन ऑल फ्यूचर डॉक्यूमेंट्स इन द यूनिवर्स ऑफ सब्जेक्ट्स. इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं, जैसे अभी आपको साइबर क्राइम के अलावा अभी सोशियो एंड साइबर अभी एग्जाम्पल दिया था, तो इतने सारे सब्जेक्ट्स को एक छोटे से स्कीम ऑफ क्लासिफिकेशन. यू मस्ट हैव सीन द ईसीसी प्रैक्टिकली कितनी बड़ी है, वो इतनी सी है. अब उसके अंदर लाखों सब्जेक्ट्स कैसे करेंगे हम? दीज आर पॉसिबल ओनली एंड ओनली थ्रू द मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स, राइट? व्हाट डॉक्टर एस आर रंगनाथन हैज सजेस्टेड, राइट? एंड देन व्हाट द अदर्स हैव सजेस्टेड फॉर फर्दर डिवीजन एंड सब डिविजन्स, फ्यूजन, लैमिनेशन, ये सब आपको बताया, फ्यूजन उनके थ्रू. तो जब आप ये वाली स्कीम्स यूज करेंगे, whatever scheme you're using, with these modes of formation of subjects, it will not be difficult for you to accommodate all, whatever has come to your library. जब भी आप लाइब्रेरी में काम करेंगे तो चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, किसी भी तरीके का सब्जेक्ट हो, you will not have difficulty. And that would be a kind of challenge for you to, you know, give a classification number to that particular subject. अभी तो आपके उस बड़ी सारी किताबें आएंगी, बहुत सारी किताबें आएंगी, डिफरेंट, मतलब जिनके आपने नाम भी नहीं सुने होंगे वो भी चीजें आपके पास आएंगी. एंड यू विल बी अमेज्ड टू नो दैट यू आर एबल टू क्लासिफाई देम, चाहे आपने उसके बारे में नहीं भी पढ़ा, बट स्टिल यू विल हैव द नॉलेज थ्रू द कंटेंट दैट दिस बुक नीड टू बी फॉल अंडर दिस कैटेगरी ऑफ बेसिक सब्जेक्ट एंड देन द फर्दर डिविजन ऑफ दैट सब्जेक्ट. ओके, now inference, it is obvious that the design and development of a classification scheme provides an excellent opportunity to the LIS kya hai, personnel to learn about subjects, keeping up with the development of each of them, and to some extent envisage the likely development in the near future. Now coming to here, as I spoke about the general different rules, जो first हमने classification किया रंगनाथन जी का, जिसमें हमने चार divisions किए, and then they were further subdivided through the M.P. Gopinath and S. Sitharaman, they further broadened the four modes formation of subjects by which Dr. Ranganathan has given. So they are fusion, say fusion, fission, distillation, and then agglomeration, loose assemblage, and cluster. And cluster. So through these, it was easier to formate the subject. Suppose you have this, just show me if anybody has study material. किसी के पास? यू हैव ओके, जस्ट शो दिस. सी दिस इज द सब्जेक्ट मटेरियल, हाँ, राइट? सो दिस इज द, दिस सपोज यू आर नॉट फ्रॉम द LIS प्रोफेशनल्स, आप एक एज अ ले पर्सन यू विल सी दैट दिस इज रिलेटेड टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन. सो फर्स्ट वर्ड वुड कम इनटू योर माइंड इज द रिलेटेड टू लाइब्रेरी. सो एंड देन फर्दर डिवाइडेड इनटू क्लासिफिकेशन, राइट? तो लाइब्रेरी की बुक्स को आपको अगर क्लासिफाई करना होगा तो सबसे पहले सीसी के अकॉर्डिंगली कहां रखेंगे? यस, टू में रखेंगे, राइट? तो ये तो बेसिक हो गया. ऐसे ही दिस इज रिलेटेड टू सीसी जो हम बता रहे हैं. फिर अगर डीडीसी के नंबर्स किसी ने देखे, कौन सा देखा नंबर लाइब्रेरी साइंस का? डीडीसी का हमने लास्ट टाइम आपको थ्रू पीपीटी दिखाया था, देवर नंबर्स रिटन, यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, 000
याद आया 999 याद आया? हाँ, तो उन्हीं में से जब आप देखो सिर्फ वही नंबर्स लिखे हैं, 000 है, फिर करके करते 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 हाँ 001 है, वो करते करते कहाँ आ गया, है एक ही पेज के ऊपर, एक ही पेज के ऊपर है, सबने देखा था, एवरीबडी सीन, लास्ट वाले स्टूडेंट्स देखा था, आपने नहीं देखा था, अच्छा लास्ट वाले पीपीटी में दिखाया था, अदरवाइज आपको जब प्रैक्टिकल क्लास होगी तो आपको शायद फिजिकल फॉर्म में भी दिखाएंगे, फिजिकल फॉर्म में दिखाया था, देखी थी ना, तीन अभी उसके विच एडिशन इज देयर फॉर द डीडीसी, यस यस वेरी गुड 23rd, और सीसी का कौन सा है लेटेस्ट, हाँ आप तो बहुत कुछ सीख गए हो भाई, गुड, सो दिस इज हाउ यू नीड टू क्लासिफाई अकॉर्डिंग टू द मोड्स ऑफ क्लासिफिकेशन. अब यहाँ पे ये कौन सा पेज खुला है, लाइक इट इज रिलेटेड टू न्यूक्लियर फ्यूजन, सपोज इट इज फर्दर डिवाइडेड, लाइब्रेरी साइंस देन लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन एंड इन दिस इट्स द फ्यूजन or the fusion or lamination or cluster or distillation or whatever. So how would you do it when you know about, I'm just giving an example, ye chemistry bhi ho sakta hai, biophysics bhi ho sakta hai, kuch bhi ho sakta hai, to uske accordingly how would you do it through the modes of formation of the different subjects that are available to you, because what is the necessity, ek line mein what is the necessity of formation of subjects, ek line mein kaun batayega in single line, what is the necessity of formation of subjects, easy to understand or speak up is good, it is essential for you to speak out. See, क्लासिफिकेशन की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि यूनिवर्स ऑफ नॉलेज है ना, वी नीड टू यू नो क्लासिफाई द डॉक्यूमेंट्स दैट आर अवेलेबल, देन मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स की क्यों जरूरत पड़ी, क्योंकि इतने सब्जेक्ट्स हैं, कॉम्प्लेक्सिटी भी आ जाती है, लाइक सब्जेक्ट कॉम्प्लेक्स दिखाया हमने, फ्यूजन फ्यूजन भी है, लैमिनेशन भी है, डिफरेंट सब्जेक्ट्स आर क्लब टूगेदर फ्यूजन में, है ना, लैमिनेशन के थ्रू, उन सब्जेक्ट्स को हम नहीं क्लासिफाई कर पाएंगे जब तक कि हमें मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स नहीं पता होगा, गॉट इट, नहीं पॉसिबल ना, अभी एक तरह की आप जैसे क्लासिफिकेशन को आप सोचें कि अभी सर्दियों का सीजन है, टोपियां हैं मार्केट में, ठीक है, आप कोई बड़ी है कोई छोटी है, कोई इस कलर कोई उस कलर की है, कोई वुलन की है कोई दूसरी मटेरियल से बनी हुई है, है टोपी, बेसिक इज टोपी कैप्स, but caps too has different varieties, different way of structure, koi haath se bani hui topi hai, koi machine wali hai, theek hai, aur koi bahut mote dhage ki bani hai, koi barik dhage ki bani hai, ye sab kuch wahi cheeze hai, aap usko apni basic life se jod ke chalenge na, to aapko ye bilkul bhi jo difficult words lag rahe hain, that will not be at all difficult for you to understand, बिलीव मी, फ्यूजन जोड़ देना, असेंबलेज इकट्ठा करना अलग अलग को, लूज असेंबलेज डिफरेंट चीजें हैं उनको इकट्ठा करना, ठीक है, लैमिनेशन लेयर्स लगाना, जैसे सैंडविच पे लेयर लगती है, सब कुछ अपनी लाइफ से जोड़ के चले, अभी आप जाएंगे वेन यू हैव द मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन देन ऑल्सो यू कैन यू नो कोरिलेट दीज थिंग्स कि हम उसको क्लासीफाई कैसे करेंगे, मोड्स ऑफ व्हीकल्स है, it's all about classification and then further divided as modes of formation of classification, theek hai, it's not difficult as such, to jaise ye wali kitab hai, is kitab mein bhi aap dekhiye ye content hai, see here, yahan par ye dekhiye elements of library classification concept and terminology, kitab classification hai, lekin dekhiye kitne sare pages hain aur kitne sare further divisions hain, यही तो हुआ है, रंगनाथन जी ने चार दिए मोड्स ऑफ फॉर्मेशन, फिर आगे उनको फर्दर डिवाइडेड किया गया, सेम वे में आपके पास ये सब्जेक्ट है, इसको डिवाइडेड किया गया,
इतनी सारी किताब में कहने को आपका ये एक पीरियड है क्लासिफिकेशन का, थ्योरी का, बट इतना सारा क्या चीज है, इतने सारे कंटेंट है ना. सेम वे में व्हेन यू आर गिवन एज मोड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स, ये इस तरीके से कंटेंट के हिसाब से हो जाता है. क्लस्टरिंग, क्लस्टरिंग का क्या मीनिंग है हिंदी में देखिए, क्लस्टरिंग क्या है, इकट्ठा करना, क्लस्टर है, कहते ना क्या बोलेंगे उसको, हाँ काइंड ऑफ मेस, मतलब बहुत सारी चीजें हैं उनमें से आपको चुनना है, पिक पिक दोज विच आर रिक्वायर्ड, समथिंग दैट इज रिलेटेड टू मैथ्स. ठीक है, मैथ्स में एलजेब्रा, और मैथ्स में क्या आता है, ट्रिग्नोमेट्री और डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन, हाँ और कर दिया आपने तो क्लासिफिकेशन, एलजेब्रा. तो सेम अगर मैथ्स की हैं तो मैथ्स इन इंडिया, मैथ्स इन साउथ एशिया, मैथ्स इन अफ्रीका, और या फिर एशिया में, एशिया में फर्दर डिवाइडेड, इंडिया में फर्दर डिवीजन, यही तो सब क्लासिफिकेशन है, फर्दर डिवाइडेड एंड देन डीप डिवीजन, दैट इज क्लासिफिकेशन. और अगर आप स्कूल लाइब्रेरी में हैं वहां पर बेसिक होगा, कॉलेज में है और डीप होगा, स्पेशलाइज्ड लाइब्रेरी में है और डीप होगा, डीप क्लासिफिकेशन, डेप्थ क्लासिफिकेशन. यूनिवर्सिटी में है तो और भी बहुत ज्यादा किताबें होंगी, उनका क्लासिफिकेशन आपको करना होगा. सो दिस इज ऑल अबाउट द मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन. तो किसने स्टार्ट किया था ये, वेरी गुड, एंड इन विच ईयर, में ये फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ, रंगनाथन जी ने तो स्टार्ट कर दिया था लॉ, पर 50 में ये वाला जो फोर उन्होंने जो दिए मोड्स ऑफ क्लासिफिकेशन स्कीम के, वो 50 में स्टार्ट हुआ, 1950 में. ठीक है, और डीडीसी, डीडीसी का क्या है फुल फॉर्म, किसने स्टार्ट किया ये, हाँ मेडविल डीवे, ओके ओके. और यूडीसी, यूडीसी की फुल फॉर्म क्या है, और एलसी की, हाँ आप लास्ट क्लास में नहीं थे, लास्ट क्लास में नहीं थे, थे लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन. ओके, जैसे अभी एक एग्जांपल हम लेते हैं, जैसे ये एग्जांपल है, सपोज दिस इज, ये एग्जांपल हम लेते हैं, एरिया स्टडी, एरिया स्टडी इसके अंदर क्या है, ज्योग्राफिकल एरिया फॉर्म्स इन द क्लस्टर लाइक साइनोलॉजी. अगर आप साइनोलॉजी खाली आप वर्ड लेते हैं या कोई और इस तरह का वर्ड लेते हैं, और एक चीज और मैं आपको बता दूं, कई चीजें होती हैं जो हमें खाली सेंटेंस से भी, वर्ड से, क्योंकि सबको तो नहीं इंग्लिश में बहुत अच्छा होगा या बहुत साइंस में अच्छा होगा, कभी हम डिक्शनरी का भी यूज करेंगे टू अंडरस्टैंड, क्योंकि हर कुछ नहीं, लाइब्रेरी साइंस में उनको सब कुछ नहीं आता, बट सबकी थोड़ी थोड़ी बेसिक नॉलेज होती है. इसको कहा जाता है कि लाइब्रेरियंस आर द चलते फिरते एनसाइक्लोपीडिया भी बोला जाता है, कि है बेसिक रेफरेंस, रेफरेंस जो बुक्स होती हैं वो क्या होती हैं, आपको जस्ट बेसिक देती हैं. आप उसको, कोई डिक्शनरी है आपको शुरू से आखिर तक तो नहीं पढ़ेंगे ना, आपको जो शब्द चाहिए आप सिर्फ उस शब्द का मतलब देखेंगे, वो रेफरेंस है. एक ये भी क्वेश्चन आता है कि रेफरेंस मटेरियल क्या है, रेफरेंस मटेरियल क्या है जिसको आप रेफर कर सकें. तो यहाँ पर भी कुछ ऐसे शब्द आते हैं जब आप क्लासिफिकेशन करते हैं, आपको उनका मीनिंग नहीं पता, देन यू हैव टू रेफर टू दोज मीनिंग्स. जो साइंस बैकग्राउंड के हैं उनको तो पता है कि साइंस में क्या क्या है, अब जो ह्यूमैनिटीज से हैं उनको शायद इतना नहीं पता चलेगा. ठीक है, और आप लोगों को पीपीटीज मिल गई थी लास्ट टाइम की, किसी को मिली, नोबडी हैज गॉट इट, अच्छा इट हैज ऑलरेडी बीन गिवन, I'll talk to them ki PPT, you should have the PPT so that you can just go through those PPTs as well as your study material that has been given to you. Usse aapko aur aasani ho jayegi. Kisi aapka koi group hai? Yes, sir. Who made this group?
किसने ग्रुप बनाया था? अच्छा, यू मेड इट. ओके, तो ग्रुप में आप ग्रुप में टीचर्स भी हैं उसके अंदर? नहीं है? हैं? हाँ, तो आप उनको उसमें लिख देना, मे बी दे बी एबल टू प्रोवाइड, बिकॉज आई हैव ऑलरेडी सबमिटेड द पीपीटीज. ओके, अभी जैसे अभी हमने ये बात की थी इंजीनियरिंग वाली, अब इसमें हो सकता है कि माउंटेन इंजीनियरिंग के अलावा माउंटेन इंजीनियरिंग इन द एरिया ऑफ कोई पर्टिकुलर जहां बहुत माउंटेन्स है, या समथिंग रिलेटेड टू काशीमठ. हाँ, अभी आप काशीमठ के बारे में सुन रहे हैं? जोशीमठ. यस, राइट राइट, जोशीमठ के बारे में सुन रहे हैं. अब मान लीजिए उसके ऊपर यू नो फ्यू पीपल दे हैव देयर आर बुक्स ऑन जोशीमठ, बिकॉज देयर वाज अ बुक रिटन बहुत पहले एंड इट वाज उसमें ये लिखा हुआ था कि हाँ वहां पर दरारें आएंगी, क्योंकि वहां पर NTPC और बाकी कुछ काम हो रहा था. I mean, it's nothing related to politics that I'm talking about. I'm just talking about the general way so that you will be able to understand it. तो जोशीमठ से related जो पुस्तक थी, एक तो वो geography के उसमें आगे की एक area. Maybe it's related to tourism of जोशीमठ, है ना? अभी हम किसकी बात कर रहे हैं कि वहाँ पर जो दरारें आ गई, जिसकी वजह से दिक्कत हुई, book उस पर भी लिखी हुई है, और उसका scientific reason जो research हुई, मे बी वो और डीप में जाकर वहां पर है, या अभी क्या क्या साइंटिफिक आस्पेक्ट उसके निकले हैं उसके ऊपर भी हो सकती है. तो जोशीमठ से रिलेटेड जो पुस्तक है वो किसके बारे में है, वो आपको किससे पता चलेगा? जब आप थोड़ा सा उसका कंटेंट देखेंगे. और अभी तक सिर्फ एक या दो पुस्तकें ही उसके ऊपर आई हैं, जो जहां तक मुझे नॉलेज है अबाउट की वहां पर दरारें आई हैं. सपोज इसी सब्जेक्ट को, इसी चीज को लेके और पुस्तकें और रिसर्च, जैसे आप लोग हैं सब पढ़ रहे हैं, आप लोग भी रिसर्च आर्टिकल्स लिख सकते हैं आगे फर्दर, जब आप और डीप में नॉलेज में इसमें जाएंगे, तो आपको भी अगर करना पड़े. अब ये आ गया डेजर्ट इंजीनियरिंग, मे बी इन जोशीमठ इन इंडिया, तो इंडिया आ गया ज्योग्राफिकल, जोशीमठ आ गया, देन डेजर्ट इंजीनियरिंग, जस्ट एग्जाम्पल के तौर पर. तो बेसिक्स को आपको क्लासिफाई करना होगा. गॉट इट? सो दिस इज हाउ यू नीड टू फॉर्म मोड्स, डिफरेंट मोड्स. कौन कौन से डिफरेंट मोड्स हुए? फाइनल फाइनल फटाफट से, कौन कौन से डिफरेंट मोड्स? चार मोड्स कौन से? फिर से. हाँ, और किन्होंने ये दोबारा से उसको और फर्दर डिवाइड किया? यस, वेरी गुड. और उन्होंने कौन कौन से दिए फटाफट? यस यस. और क्या फायदा हुआ ये सब देने से? हाँ हाँ, लास्ट वाला स्टूडेंट्स, व्हाट इज द यूज ऑफ मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स? कोई बताइए, स्पीक आउट. क्यों मोड्स ऑफ फॉर्मेशन इज नेसेसरी? व्हाई, व्हाट इज द यूज हैविंग डिफरेंट मोड्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सब्जेक्ट्स? अच्छा, ठीक ठीक है, गुड. फिर भी काफी, इतना तक भी बोला करो. आपको अगर कुछ डाउट है तो डाउट भी पूछो, और साथ में स्पीक आउट, क्योंकि लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में ये बहुत जरूरी है दैट यू शुड बी एक्टिव इनफ टू आंसर द क्वेरीज एंड आल्सो टू आस्क. आस्क इज अ वेरी इंपॉर्टेंट दिस थिंग फॉर इफ यू वांट टू हैव द नॉलेज. ठीक है, अभी क्लियर हो गया? अब सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब आप इस क्लास से रुखसत होंगे, जाएंगे, तो जस्ट गो थ्रू द पेजेस जो आपके पास स्टडी मटेरियल है, एंड गो थ्रू द पीपीटी, वो मैं बात कर लूंगी, सो दैट यू हैव मोर अंडरस्टैंडिंग अबाउट व्हाट वी टॉक्ड अबाउट इन टुडेस क्लास. सो इट्स अ प्रॉमिस. सब पढ़ेंगे? Yes. कितने पेज? एक, दो, तीन, चार, पांच? दो चार पेजेस तो जरूर पढ़ लेना. ठीक है,
and also go through the summary bhi zarur padhna and the ppt. तो आपको जितने डाउट्स हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे. और एक और काम करना फॉर दिस वीक, ट्राई टू मेक अ नंबर, क्लासिफिकेशन नंबर ऑफ एनी सब्जेक्ट जो भी आपको भी प्रैक्टिकल क्लास में, आई थिंक सर लेते हैं आपकी प्रैक्टिकल क्लास, हाँ, तो वहां से कुछ नंबर्स देखना कि कैसे बने हैं एंड ट्राई योर सेल्फ कि उन नंबर्स को हम कैसे बनाएं. ह्यूमैनिटीज के कितने बच्चे हैं यहाँ पर? ह्यूमैनिटीज, ओके, कॉमर्स, तो फिर सारे बाकी बच्चे साइंस के हैं. तो ह्यूमैनिटीज मतलब वही आर्ट्स. अब ये देखिए ये ह्यूमैनिटीज मतलब आर्ट साइंस, आर्ट साइड हो गया, ठीक है. हाँ, अब देखें अब कितने ह्यूमैनिटीज के हैं, कॉमर्स, ऐसे अच्छे से हाथ, कॉमर्स अच्छे से हाथ उठाओ, ओके, और साइंस, अच्छा 1 2 3 4 5. हाँ, सो अब आप एक्सचेंज करना, जो ह्यूमैनिटीज के हैं वो साइंस वाली बुक्स को क्लासिफाई करना, जो कॉमर्स वाले हैं वो ह्यूमैनिटीज को, और जो साइंस वाले हैं ह्यूमैनिटीज की बुक्स को. एक एक चैलेंज लेना और एक एक एग्जाम्पल को क्लासिफाई करके देखना, ठीक है. हाउ यू कैन डू इट फास्ट. ऑलराइट, सो ये किसकी, नहीं ये तो पुरानी वाली, हु हैज द अटेंडेंस शीट, हाँ क्या, हाँ कर दो. लूज असेंबलेज कर दी आपने, मैं आपको ना पीपीटी शेयर करा देती हूँ, ठीक है. सारी सारी अटेंडेंस बेटा उनके पास है. D9 UK 2 लिखा है, ये D9 UK 2 लिखा है क्या है?